भारत का राष्ट्रीय पक्षी अगर मैं आपसे पूछूं तो आप कहेंगे मोर। पर दोस्तों, भारत का अगर राष्ट्रीय पौधा, इसके बारे में आप क्या जानते हो? अगर नहीं जानते तो हम आपको बताते हैं। दोस्तों, भारत का राष्ट्रीय पौधा है गिलोय। ये पौधा, इसके फायदे इतने सारे हैं कि आप सुनकर भी हैरान रह जाओगे। इसके लिए हमने एक डिटेल में वीडियो भी बनाया हुआ है। अगर आपके बच्चे कभी भी बीमार पड़ जाए तो गिलोय का एक पौधा आपको लगाना है, उसकी डंडी जो है उसका काटना है, उसका काढ़ा बनाना है और इसको बच्चे को पिलाना है। वो बच्चा सीधा ही ठीक हो जाएगा। अगर इसको और भी डिटेल में समझना है किस तरीके से सारी चीजें होती है, तो उस वीडियो का लिंक, जो पूरा ही वीडियो जिसमें हमने गिलोय के बारे में सारी ही चीजें बताई है, उसका वीडियो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। वहां पर क्लिक करके आप पूरा वीडियो देख सकते हैं। और ऐसी जानकारी पाते रहने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दें।